दोस्तों अभी गाड़ी सेंटर आई है हमारे पास और प्रॉब्लम है गाड़ी के स्टीयरिंग में, कट कट की आवाज आ रही है। आप वीडियो बन रहे हैं तो दोस्तों ये नॉइस है, यहाँ पे ये सुनिए, ये नॉइस है। तो दोस्तों यहाँ पे जो इसका रैक है ये देखिए, इसमें पानी ही पानी, अंदर काफी पानी निकल रहा है, काफी सालों से पानी अंदर स्टोर हो रखा है और पूरा जंग लग गया, रैक खत्म हो गया, पिनियन भी अंदर खत्म, बैरिंग भी खत्म है। तो ये सारी चीजें काफी ज्यादा खर्चा है, तो इसको हम पुराना यूज कर रहे हैं और काफी कम पैसे में दोस्तों। तो ये दोस्तों जेन्युइन हमारे सोना कंपनी का है। तो हमारे पास पुराने कुछ पार्ट्स भी रहते हैं, बिल्कुल वेल एंड गुड कंडीशन में रखे होते हैं, जो हमारे बुढ़ियाल से आते हैं। तो ये भी सोना कंपनी का ओरिजिनल गाड़ी के साथ का और जेन्युइन है बिल्कुल। तो बहुत ही कम खर्चे में इसको हम रिप्लेस करेंगे। तो दोस्तों सुन सकते हैं आप, देखिए बिल्कुल नॉइस बंद होगी, अंदर भी जाके सुन सकते हैं, ये देखिए कोई आवाज नहीं है।